हमको थोड़ी पता है। मतलब तूने किया है ना, तूने किया है ना? अरे नहीं, हमने नहीं किया। तो किसने किया? अरे मेरी माँ, मुझे क्या पता। रेशमा डार्लिंग, क्या बोला? मतलब रेशमा, हमको बताए किसने किया। तो बताओ बताओ किसने किया, पहले बताओ। कहाँ मिलेगा हमको? ये मिलेगा। चल बता किसने किया। क्या बदतमीज हो रही है? ये सब करने आता स्कूल में रेशमा? चलो बैठो जाके। टकला कहीं का।